बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। दोस्तों सुबह सामा चिकन पोटैटो चूड़ामा मां दीला दा सालसा वाला जोड़ा कर दा गई पर ब्लैक बीन पकार दी कॉर्न पकार दी दा खेन कॉर्न अब खेन ब्लैक बीन मां इस्तेमाल कर दी ताज़ा सब्जियां की प्याज वाला पकार दे सुर प्याज वाला पकार दे और सलांचो यानी कि धनिया लेमन जूस वाला पकार दे ऑलिव ऑयल के चोली शई सीजनिंग ला ब्लैक पेपर एंड सॉल्ट माता पकार दे माता टूल बोल के दौड़ बीन्स व किस्मा यो कॉर्न ब्लैक बीन वाचोलो सलांचो में के वाचोला salt and pepper वाचम और लेमन जूस सर भी वाचम दाबा मिक्स कम अगर का माता लगी छेद दीता नूर अनियन पकार दे न सुबह आवता वाचम तासो जितीला अनियन और धनिया कट कवाई नो डीरा बारीका वाला कट कर दिया जमा कट कर दा जगह बीन्स और कॉर्न सरा दिया गई मुशाबत भी और टॉपिंग दे पारा और दावा पे मुंगा संभल को फ्लावर ठूठिए के और आब मुंगा दा कशान बेस की दो अरे बने बदा अपला सालसा बवाचो दिखता सु बॉयल रिजू चोली शे कम से मादा वक्त न दिए चोली लेकिन टोटली ऑप्शन दे बंदे अच्छे और अगीन अलावा मुड़ा बलो मामूली वन चीज़ वो के चमचटा और मसरेला मिक्स ते मासका गबो के चोमो और जेकम चिकन मा जो रुकड़े हो कैसे दिया दे पारा है कि माँ वे वेजिटेबल चूली वेजिटेबल नमक के मालों ने डिश आउट करे वो अनो हागा मासका प्रोते और मासका सालसा दा हॉट सॉस दे वाइट टोरिया दा और चीज़ दे चोलना मल बमुंगा अक्पल सालसा वाचो या पे मैंने चिकन वाचो और हाँ इन्हें पास्ता बाकी इंग्रेडिएंट्स पर वाचो हॉट सॉस पे मैंने वाचो भाई और ज़रूर दा ट्राई कई दा रेसिपी और अपना उखरई और फ्रेंड्स एंड फैमिली तो और कई और बेमाता फीडबैक मुरा कई तो ती बंदोल की यो ख़ास तरीका दा आइले बस कोशिश कोमा तासु तो दा आशानी बंदोल कोशिश कई इंशाल्लाह और उम्मीद काम जिदा तास्ता खौल की यूनिक रेसिपी दा मुंगा दा मैक्सिकन रेसिपी दा आगई खुडीरा शौक से रखरी और तासु उखरई तासु तो इंशाल्लाह खाओ लगी दा बस फोल्ड कम पहले वो यो तरफ ना फोल्ड कम बेर साइड ना या लास्ट पीस चिकन पातिशी लोगों ने चीज़ पे बने वाचन दा बाइंडिंग दे पारा दे और मलकरो मावता तवा गर्मा कड़े खिला हाँ जी राशन रो फोल्ड कम और लोगों ने टाइट पीस आता ही जगह चिदा को खुला दी है यो तरफ ना फोल्ड करा तो लोगों ने माता शीनो हिस फर्क न प्रोजी तो उसको प्राइवी गई मैं खेते हाँ जी उस दा लास्ट पीस पर फोल्ड कम और जमुआ चेतावा कम गर्मा था तब ये बने बाचो दा बड़ी आसानी से खोल जी दाशन पॉकेट होने को मुंगा लेने की और को तरफ प्रेस कई का क्या पीस नल शी और दा ला मेरा बाइन शी और भी कर दा सराउंड की लेकिन 2 सेकंड के साथ dia teorischen Sandile ohne Granada generati rol ana gane na kashkar लेकिन ये बच्चन हो गया ज़रूर ट्राई की रेसिपी माता फीडबैक रहा कई तस फीडबैक ढेर ज़्यादा मतलब लरी मारे पारा और thank you so much for watching and do share and like and subscribe to my channel. Thank you so much guys.